पाणीपाग को नहीं वर्तमान समय आसूची किछि बड़ खबर। राज्य में आहरी 2 दिन लगी रहिबो कालबैशाखी प्रभाव फल आज केतेक जिले में वर्षा को नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि एवं एही कालबैशाखी झड़ आसंता 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत लगी रहिबो। एने विभिन्न जिले को येलो अलर्ट जारी जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी सहित घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं संभावना रही। सहित सेपटे बंगोपसागर में दाना बांधुची बड़ लघुचाप आसंता मे 17 तारिख ରୁ 23 तारिख मध्य गोटे साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा गभीर अवपात होबार संभावना रही पाणीपाग विभाग अनुमान करुछि। तेबे याकु नै कोन रहिछि बड़ खबर चलतु देखा किंतु ता आगु आपण मैंने वीडियो को लाइक करनियंतु ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी आपण मानकर केउ जिला वर्तमान समय पाग किबोली रहिछि गोटी कमेंट कर जणांतु। तेबे राज्य में आसंता कालीठू पुणी बढ़िबो ताती दिनर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत बढ़ी पारे। एने भुवनेश्वर पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछि। आसंता 5 दिन पर्यंत हिट वेव हेबनी किंतु 2 दिन जाए केतेक स्थान में वर्षा घड़घड़ी और पवन हो पारे बोली भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र निर्देशक मनोरमा महंती सूचना देइछन्ति। सेपटे आसंता मे 19 तारिख सुधा दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दक्षिण अंडमान सागर दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और निकोबर द्वीपपुंज छुईबे बोली आकलन करिसन्ति। सूचना अनुसार मे 19 तारिख सुधा दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दक्षिण अंडमान सागर दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और निकोबर द्वीपपुंज छुईब यह कहिछि भुवनेश्वर पाणीपाग विभाग। एवं केरल को मौसुमी वायु छुईबा परे कुहाଯାଇ परिबो जे ओडिशा रे केबे मौसुमी वायु पहुंचिबो। सेपटे राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा जोगु तातीर मिलिछि आश्वस्ति किंतु किछि दिन तले होइतिबा विलंबित रात्रिर कालबैशाखी वर्षा ट्विन सिटी को अस्तव्यस्त कर पकाइतिला। हठात किछि समय पई घड़घड़ी बिजुली सहित प्रबल वर्षा होइतिला। तुहाकु तुहा जोर रे पवन मध्य होइतिला फल विद्युत काट सांग को रास्तार किसी समय पर गाड़ी मोटर चलाचल में बाधाप्राप्त होता। एपटे दिन बेला प्रचंड खरा होता बेले संध्या हेबा मात्रे कालबैशाखी झड़ तार सांघातिक रूप देखाइबा आरंभ करुछि। जदि आम देखा तेबे आसंता 24 घंटा मध्य मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल बौद्ध अनुगुल नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक ढेंकानाल केउंझर सुंदरगढ़ मयूरभंज बालेश्वर भद्रक एवं जाजपुर जिला को येलो वार्निंग जारी कर सब जिला गुड़िक गस्टी विंड जहाँकि पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर घंटा प्रति रहित बिजुली घड़घड़ी देखा सहित हालिकर मध्यम धरणर वर्षा होपे। यह सहित कालबैशाखी प्रभाव आसंता 20 तारिख पर्यंत किसी जगह लगी रही बढ़ तापमात्रा किंतु वर्तमान समय कालबैशाखी झड़ सामान्य तातीर आश्वस्ति आणुछि।